الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما آمين ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین احکم الحاکمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور سزاوار ہے درود و سلام ہو ہمارے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر اللہم صلی وسلم وبارک علیہ سامعین کرام حاضرین جمعہ ہماری گفتگو چل رہی تھی طلاق کے اسباب کے متعلق کہ زوجین کے درمیان طلاق کیوں واقع ہوتی ہے اس کے اسباب اس کی وجوہات کیا ہیں اس سے قبل پانچ اسباب آپ سماعت فرما چکے ہیں اختصار کے ساتھ انہیں دہراتا ہوں پہلا سبب تھا زوجین کا گناہوں کے اندر برائیوں کے اندر کثرت کے ساتھ مبتلا ہو جانا نمبر دو شکوک و شبہات اور بدگمانی کے اندر مبتلا ہونا نمبر تین غیرت کے اندر افراط و تفریط مرد کے اندر غیرت یا تو بہت زیادہ ہو یا بہت کم ہو یا ختم ہی ہو جائے تو تب بھی نتیجہ طلاق ہوتا ہے چوتھا سبب مردانگی کا بیجا اظہار اور بدسلوکی جو کہ مرد کی طرف سے ہوتی ہے اور پانچواں سبب عورت کا خاون کی نافرمانی کرنا یہ پانچ اسباب آپ سماعت فرما چکے ہیں آج کے اس خطبہ جمعہ میں مالک کی توفیق کے ساتھ پانچ اور اسباب آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے اللہ رب العالمین ہمیں سننے کے بعد اس پر عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے زوجین کے درمیان طلاق کیوں واقع ہوتی ہے اس کا چھٹا سبب ہے بے انتہا ملامت اور شدید تنقید کرنا بسا اوقات مرد حضرات اپنی زوجہ کو بلا وجہ ڈانٹتے ہیں شدید تنقید کرتے ہیں ملامت کرتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ کرتے ہیں لڑائی جھگڑا کرتے ہیں جس کی وجہ سے عورت طلاق کا مطالبہ کرتی ہے کیوں کیونکہ ہر وقت اس پر تنقید کی جا رہی ہے چھوٹے چھوٹے کام کے اوپر کام اگر تھوڑا خراب ہو گیا تو اس کے اوپر ملامت کرنا شروع کر دیا اور یہی چیز عورت کی طرف سے بھی ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے شوہر کو ملامت ہی کرتی رہتی ہے
کبھی اس کی تعریف نہیں کرتی، ہمیشہ اس کی برائیاں ہی کرتی ہے۔ جب عورت اپنے مرد کی برائیاں کرے، اس کو ملامت کرے، تنقید کرے، تو مرد پھر غصے میں آ کر طلاق دیتا ہے، نتیجہ پھر یہی نکلتا ہے، زوجین کے درمیان پھر جدائی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کا حل کیا ہے؟ زوجین کو چاہیے کہ ایک دوسرے کی خوبیوں کو بیان کریں، اچھائیوں کو بیان کریں، برائیوں سے اجتناب کریں، کیونکہ برائی ہر انسان کے اندر ہے، ہر مرد اور ہر عورت کے اندر برائی پائی جاتی ہے۔ اور یہ ایک قاعدہ، یہ ایک اصول اپنے ذہن میں بٹھا لے، ہر مرد یہ سوچ لے کہ ہر عورت حور نہیں ہے، اور عورت یہ سمجھ لے کہ ہر مرد فرشتہ نہیں ہے، وہ انسان ہے، عورت بھی بشر ہے، مرد بھی بشر ہے، غلطی کا امکان دونوں سے ہے، دونوں خطا کے پتلے ہیں۔ لہذا ایک دوسرے کی خوبیوں کو بیان کیا جائے، اچھائیوں کو بیان کیا جائے، برائیوں سے تنقید اور ملامت سے اجتناب کیا جائے۔ جب ایک دوسرے کی خوبیاں بیان کریں گے تو آپس میں محبت پیدا ہوگی، اور معاملات بہتر سے بہتر چلتے چلے جائیں گے، زندگی میں خوشگواری پیدا ہوگی، اور پھر کبھی زندگی میں یہ طلاق کی نوبت نہیں آئے گی، مالک کی توفیق سے انشاءاللہ۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے، لا یفرق مؤمن مؤمنۃ، فرمایا کہ کوئی بھی مرد اپنی مومن بیوی کو ملامت نہ کرے، تنقید کا نشانہ نہ بنائے، اس کی کسی عادت کے اوپر اس سے بغض نہ رکھے۔ فرمایا ان کریہا منہا خلوقا رضیا منہا آخر، اگر اس کی کوئی ایک عادت بری لگتی ہے، کوئی ایک عادت اس پہ بری ہے، تو کوئی دوسری عادت اس میں اچھی بھی ہوگی۔ اور یہ ہر مرد اور ہر عورت کے ساتھ ہے یہ معاملہ، اگر اس میں کوئی ایک خامی ہے تو ایک خوبی بھی تو ہوگی نا، کوئی نہ کوئی خوبی اس کے اندر پائی جائے گی۔ آپ خوبیوں کو تلاش کریں، خامیوں کو تلاش نہ کرے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، ایک دوسرے کی خوبیوں کو بیان کیا جائے، خامیوں سے اجتناب کرو۔ اگر انسان برائیاں اور خامیاں دیکھتا رہے گا تو کبھی زندگی کے اندر خوشگواری پیدا ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ اور نبی علیہ السلام کا یہ فرمان ہے کہ لا یفرق مؤمن مؤمنۃ، خامیوں کو بیان نہ کرو، خوبیوں کو بیان کرو، تنقید نہ کرو، ملامت نہ کرو۔ تو یہ چھٹا سبب ہے کہ جس کی وجہ سے زوجین کے درمیان طلاق واقع ہو جاتی ہے، جدائی ہوتی ہے۔ ساتواں سبب، فطری ضرورت کا پورا نہ ہونا، چاہے وہ مرد کی طرف سے ہو یا عورت کی طرف سے ہو۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان صحیح بخاری میں روایت موجود ہے، اذا دعا الرجل امرأة الى فراشه فابت فبات غضبان علیہا، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے کہ اذا دعا الرجل امرأته الی فراشه، کہ جب مرد اپنی عورت کو، اپنی زوجہ کو اپنے بستر پہ بلاتا ہے اپنی فطری ضرورت کو پورا کرنے کے لیے، فابت، آگے سے وہ انکار کر دیتی ہے، منع کر دیتی ہے، فبات علیہا غضبان، فرمایا کہ وہ پوری رات اس کا شوہر غصے کی حالت میں گزار دیتا ہے، ناراضگی کی حالت میں گزار دیتا ہے۔ لعنتها الملائکۃ حتی تصبح، فرمایا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے کہ پوری رات ملائکہ، رب کی مخلوق فرشتے اس عورت کے اوپر لعنتیں برساتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ صبح کا وقت ہو جاتا۔ کہ مرد اپنی عورت کو فطری ضرورت پورا کرنے کے لیے بلائے، وہ انکار کر دے، غصے کی حالت میں پوری رات گزر جائے، فرشتے ایسی عورت کے اوپر لعنت برستے رہتے ہیں، لعنت کی مستحق یہ عورت ٹھہرتی ہے، یہاں تک کہ صبح کا وقت ہو جاتا۔ ایک اور روایت صحیح بخاری کے اندر موجود، ترمذی اور سنن نسائی کے اندر موجود ہے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں اذا دعا الرجل زوجته لحاجته، فرمایا کہ شوہر، مرد اپنی بیوی کو اپنی حاجت کے لیے بلاتا ہے، اسے طلب کرتا ہے، فرمایا تو فلتأتی ہی، اسے چاہیے کہ وہ فوراً آئے، وَإِن كَانَتْ عَلَى التَّنُّورِ، اگرچہ وہ روٹیاں ہی کیوں نہیں بنا رہی، کسی بھی کام کے اندر مصروف ہے، کوئی بھی ایسا کام کر رہی ہے، اگر اس کا شوہر اس کو بلاتا ہے، وہ کام چھوڑ کے پہلے اپنے شوہر کی ضرورت کو پورا کرے، اس کے بعد میں باقی کے کام نمٹائے۔ شریعت نے تو یہاں تک رہنمائی فرمائی، انکار نہ کرے، منع نہ کرے، یہ شریعت کی تعلیم ہے۔ جب یہ معاملات زوجین کے درمیان پیدا ہوں گے تو طلاق تک نوبت نہیں آئے گی۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دو صحابی رسول ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ان دونوں کے درمیان بھائی چارہ پیدا کروایا، ان کے درمیان آپس میں صلح اور محبت، پیار نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے پیدا کروایا۔ یہ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل کیا تھا؟ اگر یہاں پر عورت کو تنبیہ کی گئی تو یہ مرد کے لیے بھی ہے، اسے بھی چاہیے کہ اپنی بیوی کی، اپنی زوجہ کی فطری ضرورت کو وہ بھی پورا کرے۔ یہ صحابی رسول کیا کرتے تھے؟ سارا دن روزے سے ہوتے تھے،
रात को घर में आना तो नमाज़े तहज्जुद क़ियामुल्लैल, हालांकि नेकी का काम था, अच्छा काम था, कोई बुरा काम नहीं करते थे, लेकिन अपनी बीवी को टाइम नहीं देते थे। किसी ने पूछा क्या बात है, तुम्हारा हुलिया कैसा बना हुआ है, कोई संवर के रहा करो, बन संवर के रहा करो। कहा किसके लिए संवरूँ, बनाओ सिंगार करूँ तो किसके लिए करूँ, शौहर को तो फुर्सत ही नहीं है, सारा दिन इधर उधर काम काज रोज़े से है, रात में नमाज़ें पढ़ता रहता है, उसके पास तो टाइम ही नहीं, तो अगर सिंगार करूँगी तो किसके लिए करूँगी। ये मामला नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया गया कि अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला का अपनी बीवी के साथ ये मामला है। नबी अलैहिस्सलाम ने बुलाया और फरमाया इन्ना लिरब्बिका अलैका हक्कन, ए अबू दर्दा तुम पर तुम्हारे रब का भी हक है, नमाज़ें पढ़ो रोज़े भी रखो, इससे मना नहीं किया गया, तुम पर तुम्हारे रब का हक है उसे अदा करो, वली नफ्सी का अली का हक्कन, और तुम्हारे ऊपर तुम्हारे नफ्स का तुम्हारी जान का भी हक है, अपने नफ्स का अपनी जान का भी ख्याल करो, सेहत को भी देखो, ऐसा ना हो कि रोज़े रखते चले जाओ सेहत के अंदर फ़र्क हो बीमार हो जाओ, वली नफ्सी का अली का हक्कन इसका भी ख्याल करो, वली अहली का अली का हक्कन, और तुम्हारे ऊपर तुम्हारी बीवी का भी हक है उसके हक को भी अदा करो, हर वक्त रोज़े से ना रहो, हर वक्त क़ियामुल लैल ना करो, अपनी बीवी का भी हक अदा करो, फ़अअति कुल्लज़ी हक़्क़िन हक़्क़ा। और ये जुमला बयान करके नबी अलैहिस्सलाम ने मामले ही क्लियर कर दिया, फरमाया कि हर हक वाले को उसका हक दो जिसका जो हक बनता है, जिसका जो हक बनता है उसका हक अदा करो, उसका हक दो। तो ये शरीयत की तालीम है, ज़ौजैन को चाहिए कि एक दूसरे की फितरी ज़रूरत हो उसे पूरा किया जाए, अगर ये चीज़ ना हो तो फिर नतीजा तलाक निकलता है। ये सातवां सबब और आठवां सबब और सबसे अहम तरीन सबब है। मैं समझता हूँ कि माशरे में अगर सबसे ज़्यादा तलाक के वाक़यात अगर आते हैं तो वो इसी वजह से आते हैं, और वो है औरत की ज़बान दराज़ी, औरत की ज़बान का तेज़ होना। शायद इतनी तेज़ी तो कैंची में भी ना हो जितनी एक औरत की ज़बान में होती है, और जिसकी वजह से फिर नतीजा तलाक ही निकलता है। बाज़ औरतों की ज़बान इस कदर तेज़ होती है, अपने शोहरों की इस कदर नाफरमान होती है कि उनकी कोई बात मानने के लिए तैयार नहीं होती, कोई भी काम कहें आगे से इनकार होता है, या बड़ापन होता है, नहीं मैं जो कह रही हूँ वो हरफ आखिर है, तुम्हारी वजह सुननी नहीं है। जब औरत बदज़बानी पर उतर आए और इस कदर बदज़बान हो जाती है कि यहाँ तक के ज़बान से ये जुमले भी अदा कर जाती है, मैं तो समझता हूँ कि ज़मीन भी कांप उठे इसे जुमले सुनने से। ज़बान पे जुमला क्या होता है, थोड़ी सी अनबन हो गई, मामलात बिगड़ गए, शौहर वो कहता है खामोश हो जाओ, मुझे तंग नहीं करो, मैं थका हूँ, तंग नहीं करो अभी मुझे, कि ऐसा ना हो कि मामला ख़राब हो जाए। अच्छा क्या कर लोगे, क्या कर लोगे, ज़्यादा से ज़्यादा तलाक दे दोगे ना, देखे दिखाओ मैं भी देख लेती हूँ। ये औरत की ज़बान पर जुमला होता है, और आखिरी जुमला यही होता है, ये बदज़बानी है, बदकलामी है, क्या कर लोगे तुम, तलाक दोगे, देखे दिखाओ मैं भी देख लेती हूँ। ये तलाक है कोई 10 रुपए का नोट थोड़ी है जो इतनी आसानी से उसका मुतालबा किया जा रहा है। सारी ज़िंदगी के मामलात होते हैं, हमेशा की जुदाइयाँ हो जाती हैं, और औरत बड़े आराम से, बड़े सकून के साथ, बड़े इत्मीनान के साथ ज़बान से ये जुमले अदा करती है कि दे के दिखाओ तलाक, मैं भी देखती हूँ तुम्हारे अंदर कितना दम है, करके दिखाओ। मर्द चाहता नहीं है, वो तलाक देना चाह नहीं रहा होता, लेकिन औरत उसको तैश में दिलाता लेकर आती है, गुस्सा दिलाती है, फिर जब मर्द के अंदर गुस्सा आ जाए तो मर्द भी फिर मर्द होता है, अच्छा ये मुझे हल्का ले रही है, ये क्या समझती है मैं कर नहीं सकता, चलो जाओ ठीक है तलाक वाकई हो, तलाक तलाक, मामला ख़त्म हो गया, जुदाई हो गई बदज़बानी की वजह से, ज़बान की तेज़ी की वजह से हमेशा के लिए जुदाई वाकई हो चुकी है। तो ये औरत को चाहिए इस चीज़ से इज्तनाब करे। और नबी अलैहिस्सलाम का फरमान भी है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुस्नद अहमद के अंदर रिवायत मौजूद है, फरमाया अय्युमा इमरातिन सअलत ज़ौजहा तलाका मिन गैरि मा बअसिन फहरामुन अलैहा राइहतुल जन्नत। पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कोई भी औरत, अय्युमा इमरातिन नकरा इस्तेमाल किया,
फरमाया कोई भी औरत सअलत ज़ौजहा तलाक़ा, अपने शोहर से अपने खावन से तलाक का मुतालबा करती है, तलाक का सवाल करती है कि मुझे तलाक दो, तुम दे सकते हो तो दे के दिखाओ, अगर ये सवाल करती है मुतालबा करती है और फरमाया कि मिन गैरी मा बसिन, बग़ैर किसी शरी उज़र के, कोई शरी उज़र नहीं है, शोहर की तरफ से कोई ऐसी बात नहीं है, नमाज भी पढ़ता है, दीनदार भी है, उसके हुकूक़ भी अदा कर रहा है, जिस्मानी और माली हुकूक भी अदा कर रहा है, मिन गैरी मा बसिन, बग़ैर किसी शरी उज़र के ये तलाक का मुतालबा करती है। पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने फरमाया फहरामुन अलैहा राइहतुल जन्ना, ऐसी औरत के ऊपर जन्नत की खुशबू भी रब ने हराम कर दी। जन्नत के अंदर दाखिला तो बहुत दूर की बात है, फरमाया बग़ैर किसी शरी उज़र के तलाक का मुतालबा औरत की तरफ से करना, फरमाया कि जन्नत की खुशबू ऐसी औरत के ऊपर हराम है, जन्नत के अंदर दाखिला बहुत दूर की बात है, जिस पर खुशबू ही हराम कर दी जाए दाखिला कैसे मुमकिन हो सकता है। ये कोई मामूली सी बात नहीं है, ज़बान दराजी से इज्तनाब किया जाए, बदकलामी से बचा जाए। नवाहल, नवा सबब क्या है जिससे तलाक वाक़ होती है? हमारे मर्द हजरात बहुत जल्दी करते हैं, शरीयत ने मरहलावार इकदाम मर्द को बताए हैं कि अगर अनबन हो जाए, मामलात बिगड़ जाए, तो पहला हल तलाक नहीं है कि फौरन पकड़ के तलाक दे दो, हाँ मामला ही ख़त्म। शरीयत ने इसके उसूल तरीक़ेकार मरहलावार, पहला कदम ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, हल नहीं निकलता तो फिर आखिरी हल तलाक है, ये पहला हल नहीं है। पहली सीढ़ी पर कदम रखो फिर दूसरी पर रखो, डायरेक्ट छत पर नहीं चढ़ा जाता। क्या उसूल बताया शरीयत ने? अल्लाह अकबर, सूरतुन निसा आयत नंबर 34, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं वल्लाती तखाफूना नुशूज़हुन्न फ़ईज़ूहुन्न वहजुरूहुन्न फ़िल मज़ाजिअ वाग़रिबूहुन्न फ़इन अतअनकुम फ़ला तबग़ू अलैहिन्न सबीला। सूरतुन निसा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वल्लाती तखाफूना नुशूज़हुन्न, फरमाया वो औरतें जिनकी सरकशी से, जिनकी नाफरमानी से तुम्हें डर लगता है, तुम्हें खौफ है कि ये तुम्हारी नाफरमानी करती हैं, तुम्हारी बात नहीं मानती, सरकशी और बगावत पे उतरी हुई हैं, तो तुमने करना क्या है? तलाक नहीं देनी, पहला मरहला, पहला स्टेप उठाइए, फ़ईज़ूहुन्ना, औरत को नसीहत कीजिए, समझाइए, औरत गुस्से में है, बात नहीं मान रही, बदसलूकी कर रही है, ज़बान दराजी के ऊपर उतरी हुई है, सरकशी पर उतरी हुई है। क़ुरान कहता है फ़ईज़ूहुन्ना, उसे नसीहत कीजिए। लेकिन नसीहत भी कब करनी है? पहले हर चीज़ को देखना है, टम्परेचर नॉर्मल है तो तब नसीहत करें, चूल्हे के आगे खड़ी है तो नसीहत करना ना शुरू कर दीजिएगा, पहले माहौल को देखिए, गुस्से को चेक करें, ब्लड प्रेशर तो कोई बहुत ज़्यादा हाई नहीं है कहीं, ऐसा ना गुस्से की हालत में बैठे और आप उसको बिठा के कुरान और हदीस की बातें शुरू कर दें, वो उल्टा और दो चार बातें सुनाएगी, बड़ा हाजी बना हुआ है मुझे समझा रहा, अपने पास रख अपने दलाइल, मुझे इस वक्त कुछ भी नहीं सुनना। माहौल को देखिए, बैकग्राउंड को देखिए, सारी चीज़ों को देखने के बाद फ़ईज़ूहुन्ना, कुरान कहता है कि औरत को नसीहत कीजिए, वाज़ कीजिए, जब मामला अच्छे हों, खुशगवार मूड में हो तो फिर उसे नसीहत करें, समझाएं, अगर समझ जाए, मामला क्लियर हो जाए तो बात यहीं पर ख़त्म, अगला कदम उठाने की ज़रूरत ही नहीं है। और नहीं समझती, कुरान की आयतें सुना दी, अहादीस मुबारक सुना दी, शरीयत के सारे मामला बता दिए, प्यार मोहब्बत से समझाने की कोशिश भी कर ली, फ़ईज़ूहुन्ना, नसीहत की, बात समझ में नहीं आई, मामला फिर भी नहीं सुलझ रहा, तो दूसरा हल शरीयत ने क्या बताया है? वहजुरूहुन्ना फ़िल मज़ाजिअ, फरमाया अब बिस्तरों से अलग कर दो, बिस्तरों से जुदा हो जाओ, घर से जुदा नहीं होना, बिस्तर अलग कर दो, ठीक है तुम इधर मैं उधर, एक कोने पर एक, दूसरे कोने पर दूसरा, बिस्तरों से अलग कर दो, ये सज़ा के तौर पर, तंबीह के तौर पर है, हो सकता है कि एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में शायद औरत को बात समझ में आ जाए और उसको अपनी गलती का एहसास हो जाए और अपने शौहर से माफ़ी तलाफ़ी का मामला करे, अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात, और अगर मसला फिर भी हल नहीं हो रहा, हफ्ता गुजर गया, दस दिन गुजर गया, उसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता और मुस्तकिल इस दौरान वो लड़ती जा रही है, बहस और मुबाइसे में लगी हुई है, मामला बिगड़ते ही चले जा रहे, क्लियर नहीं हो रहे, उसको समझ में आ ही नहीं रही, तो फिर तीसरा स्टेप उठाया जाए। और तीसरा कदम क्या है? फरमाया वज़रिबूहुन्ना, अब उसे थोड़ी हल्की सी ज़रब लगाई जाए, उसे मारा जाए, उसकी थोड़ी सी पिटाई की जाए, लेकिन इसके भी शरीयत ने तरीक़ेकार बताए हैं, ऐसा ना हो कि डंडा उठा के शुरू हो जाए, ऐसा ना हो। सही बुखारी की रिवायत, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि
कि औरत को इतना मारा जाए कि ना तो उसको चोट आए जिस्म पर, ना कोई हड्डी पसली उसकी टूटे, और मारते वक्त एक ख्याल कर रखना है चेहरे पे थप्पड़ नहीं मारना, चेहरे पे नहीं मारना है, इसके अलावा आप मार सकते हैं, लेकिन हल्की सी ज़रब लगाई जाए, ज़्यादा सज़ा ना दी जाए कि जिसकी वजह से मामला कुछ बनने के बजाय उल्टा एक ही थप्पड़ में मामला ख़राब हो जाए, कि दूसरे की नौबत ही ना आए और बोले कि जी खुला मैं लेना चाहती हूँ, तलाक तो फारिग तरीके से शरीयत ने उसूल बताए हैं, चोट नहीं आनी चाहिए, ज़्यादा ऐसा ना हो कि हड्डी टूट जाए पसली बराबर हो जाए, ऐसी भी सज़ा ना हो, और अगर ये तीसरा मरहला इख्तियार करने के बाद मामला सुधर जाएँ तो अच्छी बात है, फिर भी नहीं सुधरे, कुरान कहता है अगर वो मान लेती है, उसको बात समझ आ गई, फ़इन अतअनकुम, अगर वो तुम्हारी इताअत कर लेती है, फरमा बरदारी कर लेती है, फ़ला तबगु अलैहिन्न सबीला, तो अब तुमने कोई ज़्यादती का रास्ता उसके ऊपर तलाश नहीं करना, उसने अपनी गलती का एहसास कर लिया, माफ़ी तलाफी कर ली, अब ज़्यादती का रास्ता तलाश ना करो, ज़्यादती क्या है, अब तलाक देने के बहाने मत ढूंढो, अब उसको मजबूर ना करो कि वो तुमसे खुला का मुतालबा करे, अब ज़्यादती का कोई रास्ता तुमने तलाश नहीं करना क्योंकि उसने माफ़ी तलाफी कर ली, और अगर मसला तीसरे मरहले से तीसरा कदम उठाने से मसला हल नहीं हुआ तो फिर कुरान कहता है कि दोनों की तरफ से, मर्द और औरत, शोहर और बीवी की तरफ से एक तीसरा सालिस मुकर्रर कर लिया जाए, सूरतुन निसा है, इससे अगली आयत नंबर 35 है, अल्लाह फरमाते हैं, व इन खिफ्तुम शिकाक बैनहिमा फबअसु हकमन मिन अहलिही व हकमन मिन अहलिहा, अगर तुम्हें इनके आपस के इख्तलाफात से डर है कि मामला बिगड़ जाएगा और ये बात सुनने के लिए तैयार नहीं, बात को मानने के लिए तैयार नहीं, तो एक मर्द की तरफ से और एक औरत की तरफ से एक तीसरा सालिस कोई बड़ा मुकर्रर कर लिया जाए, घर पे बड़ा हो, कोई हाकिम हो, उसको मुकर्रर कर लिया जाए, किसी एक बंदे को मखसूस कर लिया जाए, और वो फिर इनके दरमियान फ़ैसला करे, ज़ौजैन के दरमियान फ़ैसला करे, अल्लाह फरमाता है, इन युरीदा इस्लाहन युवफ़िक़िल्लाहु बैनहुमा, अगर इन दोनों का इरादा सुलह का होगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके दिलों में मुवाफ़क़त पैदा कर दे, इनके दिलों को आपस में मिला देगा, और इनको ये भी इख्तियार है, ये जो हाकिम बने हैं इनके दरमियान सुलह करवाने के लिए, अगर मर्द नहीं मानता या औरत नहीं मानती तो फिर उनको ये भी शरीयत ने इख्तियार दिया है कि फिर उनके दरमियान जुदाई कर दी जाए, लेकिन पहला हल यही है कि कोशिश की जाए कि किसी तरीके पर ये दोनों ख़ानदान, ये जोड़ी जब ये जुड़ेगी तो पूरे दो ख़ानदान बरकरार रहेंगे, ये रिश्ता ख़त्म होता है दो ख़ानदान आपस में टूट जाते हैं, तो कोशिश यही होनी चाहिए, इरादा यही होना चाहिए कि इस्लाह करवाई जाए, मर्द को भी समझाया जाए, औरत को भी समझाया जाए, अगर इस चौथा मसला, चौथा मरहला, चौथा कदम उठाने के बाद भी मामला नहीं संवर रहा तो फिर हल है कि तलाक दे के मामले को क्लियर कर दिया जाए, लेकिन ये आखिरी हल है, पहले नंबर पे नसीहत करनी है, फिर बिस्तरों से अलग करना है, उसके बाद ज़रब लगानी है, फिर सालिस मुकर्रर करना है, फिर मसला हल नहीं हुआ तो फिर नतीजा तलाक, ये आखिरी मरहला है, ये हमें आजकल के नौजवानों को, मर्द हजरात को इस चीज़ को समझना होगा, पहले ही उसको इख्तियार ना करें कि मामला पहले ही ख़त्म कर दिया जाए। दसवां और आखिरी सबब, औरत का अपने मर्द को दूसरी शादी से रोकना, मना करना, जो कि माशरे में आम है, आजकल माशरे में कोई औरत ये नहीं चाहती कि उसका शौहर दूसरी शादी करे, जबकि शरीयत ने, आप कुरान को पढ़िए, अहादीस का मुताला कीजिए, शरीयत ने जो दो या तीन या चार शादियां करते हैं उनकी हौसला अफजाई करी है, हौसला शिकनी कहीं पर नहीं करी, लेकिन शरीयत ने यह भी साथ बताया है, अगर एक मर्द के अंदर औरत के हुकूक़ अदा करने की इस्तेआत है, वो जिस्मानी हो या वो माली इस्तेआत हो, अगर मौजूद है, शरीयत ने उसको इजाज़त दी है, वो दूसरी भी कर सकता है, तीसरी भी कर सकता है, चौथी भी कर सकता है, और अगर औरत मना करती है तो वो गुनाहगार है इसके अंदर, क्यों मना कर रही, क्या उज़र है उसके पास, शरीयत ने उसको कहाँ इजाज़त दी है, एक शख्स की शादी हुई, दूसरी शादी कर ली उसने, उसकी बीवी जो उसकी खाला जात बहन भी थी उसको छोड़ के मैके चली गई, और शीरख्वार छोटा सा मासूम सा बच्चा घर में ऐसे ही छोड़ के चली गई, यहाँ तक कि वो बच्चे का इंतकाल हो गया, बच्चा फौत हो गया, और ये औरत अपने मैके में चली गई, वजह क्या थी कि शौहर ने दूसरी शादी कर ली है, अब जहाँ ये औरत अपने बच्चे की कातिल है, क़यामत के दिन एक मुजरिम की हैसियत से रब की बारगाह में भी खड़ी हो। एक और शख्स का वाक़िया है, बड़ा ही दीनदार, नमाजी, परहेजगार, मुत्तकी आदमी, अपनी बीवी की इज्जत करने वाला,
अपने ससुराल के साथ हुस्न सलूक करने वाला, अपने सास और ससुर की भी इज्जत करने वाला शरीफ आदमी। नतीजा क्या हुआ, इसने भी दूसरी शादी की, इस्तेदार थी कर ली। जब दूसरी शादी करी, ससुराल में फ़ोन किया तो आगे से जवाब आया कि पहली फुर्सत में हमारी बेटी को घर पर वापस ले आओ, हमारी गैरत इजाज़त नहीं दे रही। हमारी गैरत इजाज़त, ये गैरत नहीं है, जहालत है। ये कौन कहता है ये गैरत? मर्द को रब ने इख्तियार दिया, उसने शादी की, वो हुकूक़ को अदा कर रहा है, और तुम ये कहते हो कि हमारी गैरत इजाज़त नहीं देती। ये गैरत नहीं, गैरत के नाम पे धब्बा है, जहालत है। ये शरीयत ने उसको इजाज़त दी है, रब का कुरान उसे इजाज़त दे रहा है। मसना व सुलासा व रुबा, तुम दो करो, तीन करो, चार करो, अगर तुम इंसाफ नहीं कर सकते हो तो रब का कुरान कहता है फिर एक पे गुजारा करो। अगर तुम इंसाफ नहीं कर सकते हो फिर तुम्हें चाहिए कि तुम एक करो, अगर तुम इंसाफ कर सकते हो, अदल कर सकते हो, रब ने तुम्हें चार करने का हुक्म दिया, औरत कौन होती है मना करने वाली? सास और ससुर को किसने इख्तियार दिया है कि वो आगे से ये जवाब दे, हमारी गैरत इजाज़त नहीं देती, ले आओ हमारी बेटी को। और तलाक का सबसे अहम सबब एक मैं जो समझता हूँ ये भी है कि लड़की के वालिदैन की तरफ से जो है ना मामला भी बहुत ख़राब होते हैं। मियाँ बीवी के अंदर लड़ाई हो गई, आपस के मामला हैं, माँ को पता चला, बाप को पता चला, लड़की ने घर पे फ़ोन किया, अम्मी ऐसे मामला हो गया, अब्बू जी ऐसे हो गया, अच्छा पहली फुर्सत में मैं आ रहा हूँ, मैं गाड़ी लेके मैं भी आ रहा हूँ, चलो जी घर चलो। शौहर ने फ़ोन किया, भाई क्यों लेके गए हो? बस दूसरी बात नहीं करना, कोई तुम्हारी बात नहीं सुन रहा, तलाक लिख के ले आओ, बस अब हमें यही चाहिए। एक समझदार अगर माँ हो, समझदार बाप हो या भाई हो, भाई का भी किरदार बसावाद होता है ना। मेरी बहन को मारा है, अच्छा थप्पड़ मारा था आज इसने, अच्छा चलो आ जाओ बहन, आ जाओ बस छोड़ो, कहीं और देख लेंगे, कोई मसला नहीं, आ जाओ ख़त्म करो, हम खिलाएंगे तुम्हें घर में। भाई कब तक खिलाएगा? जब इसकी शादी हो जाएगी ये भी पीछे हट जाएगा। बाप कब तक खिलाएगा? जब तक कमा रहा है, बूढ़ा हो जाएगा ये भी पीछे हट जाएगा। बताओ फिर इसका क्या बनेगा? फिर कहाँ दर की ठोकरें खाएगी? माशरे में कितनी मुतलका और बेवाएँ घूम रही है, नज़र नहीं आती क्या माशरे के अंदर? ये सिर्फ वक्ती तौर के जज्बात होते हैं, आगे के लिए मुश्किल होती है। फिर इसमें ये लड़की की माँ और बाप, इसका जो ये किरदार है ये देखने के काबिल नहीं है, ये जहालत है। हालांकि इस लड़की के बाप को, उसकी माँ को ये चाहिए था कि अगर तुम्हारे शोहर ने डांट भी दिया, गुस्सा कर दिया, कोई बात नहीं, तुम जाके माजरत कर लो, हम तुम्हें छोड़ कर आते हैं। इसके माँ बाप को चाहिए कि अपनी बेटी को खुद उसके घर पर छोड़ कर आए कि बेटी तुम्हारा घर अब वही है, ये तुम्हारा घर नहीं है, जब तक थी हमने तुम्हें रखा, अब तुम चली गई हो, सारी ज़िंदगी के लिए तुम्हारा वही घर है। उसको समझाएं, उसे नसीहत करें, ना कि मामले को बिगाड़े, नहीं तलाक दो, मामला ख़त्म। माँ बाप का भी बड़ा किरदार होता। तो मेरे भाइयों, ये दसवां और आखिरी सबब था, इससे इज्तनाब करें, इनसे बचें। तलाक का तरीक़ेकार शरीयत ने क्या बयान किया है, आखिरी दो तीन बातें बयान करके अपनी बात ख़त्म करूँगा। तलाक देनी किस तरीके पर है, इसमें भी बड़े इख्तलाफात माशरे में पाए जाते हैं। किताब सुन्नत का शरी तरीक़ेकार क्या है? औरत जब हालत तोहर के अंदर हो, मेंसिस से पाक हो जाए, आप अपनी औरत को तलाक दे सकते हैं। हालत हैज़ के अंदर शरीयत ने तलाक देने से मना किया है, हमल की हालत में दी जा सकती है, हैज की हालत में तलाक देना शरीयत ने मना किया है। हालत तोहर के अंदर आपने अपनी बीवी को एक तलाक दे दी, तलाक दी, वाक़े हो गई, आपके पास अभी दो मौके हैं, महीना गुजरा, औरत को अयाम आए, पाक हो गई, गुसल किया, आप दूसरी तलाक दे दें। अगर चाहे तो तलाक दें, चाहे तो इसी महीने के दौरान रुजू कर लें, मामला ख़त्म करें, आपकी एक हो गई, अब दो बाकी हैं, भले साल बाद, दस साल बाद, अल्लाह करे कि ना हो, लेकिन अगर हो तो उसका तरीक़ेकार ये है। महीना गुजर गया, आप नहीं चाहते रहना, औरत भी नहीं चाह रही है, आपने दूसरी तलाक दे दी महीने के बाद, हालत तोहर के अंदर दो वाक़े हो गई, अब एक रह गई है। फिर महीना गुजरा, अयाम से पाक हुई, हालत तोहर में आ गई, अब आप चाहते हैं तीसरी तलाक दे रहा तो दे दीजिए, और अगर नहीं चाहते तो सुलह करें और ज़िंदगी गुजारते रहें। जहाँ तीसरी तलाक दे दी, मामला हमेशा के लिए जुदा हो गया, मामला ख़त्म हो गया, अब ये दोनों एक दूसरे के ऊपर हराम हैं, औरत अपनी इद्दत गुजार के कहीं और शादी कर सकती। ये शरीयत ने तलाक का तरीक़ेकार बताया है। एक ही मजलिस में तीन तलाक़ें देना, एक ही वक्त में तीन तलाक़ें देना शरी एतबार से जायज़ नहीं है। महमूद बिन लबीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल है, सूरह नसाई के अंदर रिवायत मौजूद है, फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में एक शख्स का जिक्र किया गया कि अल्लाह के पैगम्बर फ़लाँ शख्स ने अपनी औरत को एक ही मरतबा तीन तलाक़ें दी। नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमाते, आप एकदम खड़े हुए और आपने फरमाया कि अयल आबू भी किताबिल्लाही व आना बैना अज़हुरिकुम,
फरमाया कि अल्लाह की किताब को खिलौना बनाया जा रहा है, अल्लाह की किताब से खेला जा रहा है, जबकि मैं अभी तुम्हारे दरमियान मौजूद हूँ, मैं अभी इस रूए ज़मीन पर मौजूद हूँ और तुम रब की किताब को खिलौना बना रहे हो, खेल तमाशा कर रहे हो, एक ही वक्त पे तीन तलाक़ें दे दी। कुरान तो कहते हैं अत्तलाक उमर रतान, फिर कैसे ये मामला किया गया? अगर ये तरीक़ेकार उसका सही होता तो नबी अलैहिस्सलाम उसकी हौसला शिकनी तो नहीं करते ना, हौसला अफजाई करते कि ठीक है सही तरीक़ेकार है, सही दिया उसने। एक ही वक्त में अगर कोई शख्स तीन तलाक़ें दे देता है तो सवाल ये पैदा होता है कि वो तीन शुमार होंगी या नहीं होंगी? देनी तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर कोई शख्स दे देता है तो वो शुमार होगी या नहीं होगी? हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, सही मुस्लिम के अंदर रिवायत मौजूद है, फरमाते कि कान तलाक़ अला अहद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबी बकर व सनतैन मिन खिलाफत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन तलाक़ अस-सलास वाहिदतन। फरमाते कि नबी अलैहिस्सलाम की मुबारक दौर में, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन के दौर में, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन के इब्तदाई दो साल में एक ही मदफ़ा में तीन तलाक़ें अगर कोई देता था तो वह एक शुमार की जाती, तलाक व सलासी वाहिदतन, तीन तलाक़ों को एक शुमार किया जाता था। किसके दौर में? अल्लाह के पैगंबर के दौर से बाबरकत दौर कोई था? उस दौर में अगर कोई तीन देता तो एक शुमार होती। उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर आया, अगर कोई शख्स तीन देता था एक शुमार होती थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर आया, दो साल तक आपके दौर खिलाफत के अंदर दो साल तक यही कानून था कि अगर कोई शख्स एक ही दफ़ा में तीन तलाक़ या तीन से ज़्यादा भी देता था तो उसको एक ही शुमार किया जाता था। लेकिन मामला क्या हुआ कि लोग कसरत के साथ तलाक़ देने लग गए, मामलात बहुत ज़्यादा बिगड़ गए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सज़ा के तौर पर एक हुक्म जारी किया, फ़क़ाल उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इन्ना अन्नास क़द इस्तअजलू फ़ी अम्रिन कानत लहुम फ़ीही अनाअतुन फ़लौ अम्ज़ैनाहु अलैहिम फ़अम्ज़ाहु अलैहिम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब देखा कि लोग इस मामले के अंदर बहुत जल्दबाजी कर रहे हैं, जबकि शरीयत ने इस पर मोहलत दी है, इस मामले को आसान रखा है, लेकिन बहुत जल्दबाजी से लोग काम ले रहे हैं, तो आपने फरमाया कि अगर मैं इसको नाफिज कर दूंगा तो ये नाफिज हो जाएगी। और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर यह हुक्म जारी किया कि आज के बाद अगर कोई मर्द अपनी औरत को एक ही वक्त में अगर तीन तलाक़ें देगा तो वह तीन शुमार हो जाएगी। ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फतवा था। अब इसी मसले को लेकर, इनके फतवे को लेकर आज उम्मत मुस्लिमा इस बात पर डटी हुई है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला का ये फतवा है और खुलफाए राशिदीन की जो सुन्नत है, शरीयत कहती है उसे मजबूती से पकड़ लो, इसका कोई इंकार नहीं है। लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने अपने आखिरी दौर के अंदर अपने इस मसले से रुजू किया था, इस मसले से रुजू किया है कि मसला वही है। और बात यह कि बतौर सज़ा दिया गया, ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला का एक जो फ़ैसला था ये सज़ा के तौर पे था। और क्या हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला का कोई फ़ैसला हो वो शरीयत के दीन बनेगा जब अल्लाह के पैगंबर का फरमान मौजूद हो? नबी अलैहिस्सलाम के दौर में जब तीन को एक शुमार किया जाता था, अबू बकर के दौर में तीन को एक शुमार किया जाता था, और ख़ुद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला के दौर में दो साल तक जब कानून पिछला ही था तो एकदम बदल कैसे गया, उसको कैसे नाफिज़ किया जा सकता है? सहाबा इकराम के ऊपर कोई जरा नहीं, सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का लक़ब उनको मिला है, लेकिन बात यह है कि अल्लाह के पैगंबर के दौर में जो तरीक़ेकार था हम उसको इख्तियार करें। अगर वो तरीक़ेकार नहीं मिलता, कुरान के अंदर कोई चीज़ हमें नहीं मिलती, अहादीस मुबारका में नहीं मिलती और किसी सहाबी का कौल है तो उसे हम बिल्कुल तस्लीम करें, बिल्कुल उसे मानेंगे और इसका भी हम इनकार नहीं करते। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अगर ये हुक्म जारी किया था तो बतौर सज़ा था, नहीं तो आप सहाबा कराम का दौर उठाएं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तीन तलाक़ को एक शुमार किया करते थे, सहाबा कराम में हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, ये सारे सहाबा तीन तलाक़ों को एक शुमार किया करते थे। ताबईन और तबा ताबईन का दौर उठाइए, हज़रत अता इब्न अबी रबाह रहिमहुल्लाह, ताउस बिन कैसान और अमन बिन दिनार रहिमहुल्लाह, ये सारे तीन तलाक़ों को एक शुमार किया करते थे। आइए उलमाए उम्मत को देखिए, सलफ़ सालिहीन को देखिए, अल्लामा इब्न तैमिया रहिमहुल्लाह, अल्लामा इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह, हाफिज़ इब्न हजर अल-अस्क़लानी रहिमहुल्लाह, इमाम क़ुर्तुबी, इमाम फ़ख्रुद्दीन अर-राज़ी, इमाम शौकानी रहिमहुल्लाह, ये सारे सलफ़ सालिहीन उलमाए किराम फरमाते हैं कि इस मसले के अंदर इख्तलाफ है। इस मसले में क्या है?
اختلاف ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ امت کا اجماع ہے کہ اگر کوئی شخص تین طلاقیں دے گا تو تین شمار ہو جائے گی، لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس مسئلے پر اجماع ہے، جبکہ علماء سلف کا عقیدہ کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس مسئلے کے اندر اختلاف ہے، جس میں اختلاف ہو تو اجماع کیسے ہو سکتا ہے؟ اجماع تو اسے کہتے ہیں کہ جس پر سارے علماء کا متفقہ ایک فیصلہ ہو، سب اس کے اوپر جمع ہو چکی ہو، یہاں تو سلف صالحین کے درمیان اختلاف ہے کہ اس مسئلے میں اختلاف پایا جاتا ہے تو اجماع کیسے ہو سکتا ہے؟ تو طریقہ کار وہی ہے جو بیان کیا گیا ہے۔ بہرحال اللہ رب العالمین ہمیں صحیح کتاب و سنت کا فہم حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، کتاب و سنت کی سمجھ عطا کرے، اور ہمارے یہاں ہوتا کیا ہے پھر ایک ہی وقت میں تین طلاقیں دی، معاملہ ختم ہوتا ہے، پھر قصہ چلا جاتا ہے حلالے کی طرف کہ جاؤ حلالہ کرواؤ، پھر اپنی بیوی کے شوہر کے لیے بیوی حلال ہو جاتی ہے، یہ کہانی پھر کہیں اور چلی جاتی ہے۔ بہرحال اس کے لیے ٹائم نہیں ہے کہ اس کو بیان کیا جائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ويدعوه.